होपफुली आपका नजर इस बाइक पे कभी ना कभी कहीं ना कहीं से जरूर से गया ही होगा, क्योंकि भाई ये बाइक बहुत ही ज्यादा स्पेशल और फेमस है, और स्पेशल मतलब हद से ज्यादा स्पेशल। इसमें लगा हुआ है मजराटी क्वाट्रोपोर्टे का V8 इंजन। जी हाँ, इसमें लगा हुआ है मजराटी कार का V8 इंजन, जिसके कारण ये गाड़ी 150 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड को बहुत आराम से अचीव कर सकती है। और अगर आपको ये गजब लुक वाली गाड़ी खरीदनी है तो फिर करीब 4.5 करोड़ रुपए भी देने पड़ सकते हैं ना। ये सुनने के बाद हो सकता है कि काफी सारे लोगों के मन में डाउट आया हो कि यार हमारी RS R15 भी तो 150 की स्पीड अचीव कर लेती है, लेकिन उसने तो कभी 4.5 करोड़ नहीं मांगे। फिर इसमें ऐसा क्या है जो इसको इतना ज्यादा महंगा बनाती है? घबराओ नहीं यार, हम है ना, हम बताते हैं। ये कोई आम बाइक नहीं है, इसमें एक बटन लगा हुआ है जिसको दबाते ही 60 सेकंड के अंदर ये उड़ने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगी। हाँ, ये एक फ्लाइंग बाइक है और बोला जाता है ये 1 मीटर की ऊंचाई तक उड़ सकती है, इसलिए ये इतनी ज्यादा महंगी है।